मुझे भी आपके बीच में परमिशन लेकर है, इसके मैं आपको धन्यवाद करती हूँ। जो मौका दिया वो माजी के लिए भी मैं धन्यवाद करती हूँ। प्रार्थना करेंगे அவன் பிள்ளைகள் எழுப்பி அவளை பாக்கியவதி என்கிறார்கள். பிள்ளைகள் எழுப்பி
उनकी पुत्र ने उठकर उनकी धन्य कह लेती है उसकी बात उनकी पति ये रेबेका है।
ओल्ड टेस्टमेंट ले और बेस्ट कुड़मो अभी ना इधर कुड़मो ना आइसक रेबेका जो पुराने नियम में एक अच्छी परिवार बढ़ेगा तो इस रेबेका के बारे में ईसा के बारे में बोल सकते हैं परंगा आब्राहम ने अनुपदत्ता वेले कर पेन पाकर कहा है आब्राहम ने अपने दासों को बोलता है कि मेरे लड़का के लिए लड़की ढूंढो ஆனா இவர் போயா ஜெபத்தோட போறாரு लेकिन इन्होंने प्रार्थना की जरिए से जाते हैं தீர்மானம் பண்ணதால एक निर्णय करता है उस जगह पर தண்ணி கேக்கும்போது எனக்கும் தரணும் ஒட்டங்களுக்கும் தருவேன் சொல்லி பண்ணுதான் என்னைய மைய நிஜமானுடைய மகனுக்கு சொல்லி அவர் பிரேயர் பண்ணிட்டு போறாரு मैं पानी मांगते थे मैं मेरे बूट के लिए भी वो देना है वैसे बोलने वाली स्त्री है मेरे मालिक के लिए योग्य स्त्री है பாருங்க அவள் என்ன அவள் துறவில் இறங்கி தன் குடத்தை நிரப்பி கொண்டு ஏறி வந்தாள் वे अपने हृदय में उतर कर अपने जो अंडे को भरकर बाहर निकलती है और इंगरंग துறவில் கீழே இறங்கி தண்ணி நிரப்பி மேலே வந்து ஊத்துதா पहले जो नीचे उतरना है उस पानी लेकर ऊपर चढ़कर फिर बाद में पानी देना है के தண்ணி கேட்டா என்ன செய்தார் குடியுமே ஆண்டவரே என்று சீக்கிரமாய் 18 வசனம் ஊட்டிவிட்டு இன்னும் ஒன்று வர துறவண்டில் ஓடி அவனுக்கு ஒட்டங்களுக்கு எல்லாம் உண்டு பார்த்தார் வே தெரே ஊண்டோக்கு பே மே பானி தூங்கா கர்க்கர் போல்கர் ஜல்தி சே உதர் கர் வோ அப்னே கடே மே பர் கர் சப் குச் பரா ஜாதி ஹே கேட்ட உடனே என்ன பண்ணுதா சீக்கிரமாய் ஓடி போய் இறங்கி தண்ணியோட மேல ஏறி வரணும் குடத்தை சுமந்து வோ மாங்கி ஹே கே கர்த்தி ஹே கி ஜல்தி சே உதர் கர் ஜோர் காண்டே மே பர் கர் பானி பர் கர் ஊபர் சட்னா ஹே சட் கர் லே ஆதி ஹே ஓடி ஓடி பர்க இறங்கி ஏறி ஏறி எத்தனை ஒட்டங்க நிறைய தண்ணி குடிக்கு जो बूट ने बहुत पानी पी थी कितने बार दौड़कर आना पड़ेगी फिर उतर कर चढ़कर वैसे पानी दी थी और नल्ला और उबसर क्या देखिए कितने देखभाल अच्छे से करती है कौन करके नहीं पता है उन्हें तन्नी कुड़ता लेकिन मांगते ही पानी देती है यारंगी यारनो इतना थोड़ा तन्नी रुत कुड़तर पा वो कितने बार पानी दिया रहेगी अरे रामा इन्हें क्या आते हैं तन्नी कहता कुड़पो माँ आज हम किसी से पानी मांगेंगे तो हमें देंगे क्या सीधा एग्जाम्पल चल रहे हैं एक छोटे से जो कार्य के लिए पानी बॉटल वीकल देखते हो आना कितने पानी का बॉटल हम लेकर आते हैं यार कहता है ना जी वो कोई भी मांगे तो मैं कष्ट वीकल मुनादर के पी तरुण मैं तो कष्ट उठा के घर से लेके आई मैं तुझे कैसे दूंगा दिन अरे मेरा ना पात रखे ऐसे बहुत लोगों को मैं देखी ना मुन्ना ने ना पनीर के ना तन्नी कोण पे लार कहता हूँ कुड़ तुरंग आज कपर ना मैं यहाँ कोण दूर ना अभी कोण दूर आम रहने जो पहले मैं पानी लेके थे सबको जो मांगेगी तो मैं उन्हें दे देंगे आना यंदा वस्त में ना वासी के मोदा आन रहे नोड़ पे लेकिन इस वचन के बारे में परमेश्वर मेरे संग बातें किया है எவ்வளவு கொடம் கொடமா கீழே இறங்கி மேல ஏறி கொண்டு கொடுத்த இந்த ஒரு குணசாலியான ஸ்திரீ ஓ கித்னே ஜோ தோர் தோர் கே ஜல்தி சே உத்தர் கே கித்னே பானி உபர் கே தியா ரஹேகி யாட்டா குடுக்கணும் அப்படிதானே கோய் மாங்கேகா தோ தேனா ஹே பைசா குடுத்து தண்ணி வாங்கிக்கே குடுக்க மாட்டாங்க மே பைசா கரிஸ் கர் பானி லேகர் கே கை லோக ஐசே நீ தேதே ஹே ஆண்டவர் என்ன சொல்லிருக்கா அநீதியான உலக பொருளால் உன் ஸ்நேகிதரை சம்பாதித்து கொள்ளுங்க பரமேஸ்வர் கே கேதா ஹே ஜப் ரக்த ஜப் வஸ்து ஹசே லோகோ கோ தோ இக்கட்டா கரோ கர் கே குடுங்கள் அப்போ உங்கள் கொடுக்கப்படும் दो तुम्हें दिया जाएगी कर कर कहता है कितनी अच्छी गुने देखे उन्हें उसे 24 में जो 65 में देखते हैं मूल्य कारण नमकी அங்க வெளியிலே நமக்கு எதிராக நடந்து வருகிற அந்த மனிதன் யார் என்று கேட்டார் அவர்தான் என் எஜமான் என்று ஊழியக்காரன் சொன்னான் அப்பொழுது அவர் ஒட்டகத்தை விட்டு இறங்கி முக்காடிட்டு கொண்டார் பாருங்க எவ்வளவு ஒரு கணப்பார் எஜமான் என்ற உடனே ஒட்டனை இறங்கி கணப்படுத்துதா ஓ புருஷ கோனே கேட்க லகி ஜோ துரந்த் மேரே மாலிகே போலேகா தோ ஓ துரந்த் ஜோ நிச்சு உத்தர் கர் ஓ தண்டவத் கர்னே லகி அர்வதியல் ஆஸ்மாசிங்க உஸ்கி நீச்சே அப்பொழுது ஈசாக்கு ரெபேக்காலை தன் தாய் சாராளுடைய கூடாரத்துக்கு அழைத்து கொண்டு போய் அவளை தனக்கு மனைவியாக்கி கொண்டு அவளை நேசித்தான் ஈசாக்கு தன் தாய்க்காக கொண்டிருந்த துக்கம் நீங்கி ஆறுதல் அடைந்தான் தப் ஈசாக் நே ஜோ ரெபேக்காக்கு அப்னே ஜோ மாக்கி கர் தம்பு மே லே கயே தே தோ உஸ்னே விரத் சே பிரேம் கியா ஹே கி இஸ் தவசே கியா ईसाक ने जो माता की भूल और चाहती थी जो शांति और प्रसन्न होने ईसाक का उसे नेसितान ईसाक ने उसे प्रेम किया है ताई का वो रुम्बो दुख होना दी वो उसे नेस समंदे आवारे का आर्द्रा कर रहे थे जो माँ की दुख थे लेकिन इनके
பிரேம் உண்டிலே தசலி ரஹா தாய் மறக்கும்படியாக ரெபேக்கால் அவ்வளவு ஒரு நேசித்திருக்கா ஈசாக்க தேக்கி மாக்கு பூலே தக் ரெபேக்கா இத்னி பிரேம் கியா ஹை ஈசாக்கி உபர் தா குணசாலியான ஸ்திரீ யஹி குண வாலி ஸ்திரீ ஹை 20 வருஷம் பிள்ளை இல்ல ரெண்டு பேருக்கு ஏ தோனு கு 20 சால் தக் பச்சே நே தா என்ன பண்ணாங்க வெயிட் பண்ணிட்டு இருந்தாங்க கியுகி ஓ ஐசே ஓ இன்தஜார் கர்க்கே பைட்டி தி ஈசாக்கு ஒரு ஜெபிக்கிறவரா இருந்தார் ஈசாக் நேக் பிரார்த்தக நேல வெத்தி தா சாயங்கால வேளையில என்ன பண்ணா தியானம் பண்ண போய் இருந்தார் வேதம் எழுதி சாம் கி சமயம் ஓ தியான கர்ண கே லிய ஜாதே கர்க்கே லிகா ஹை அப்படி ஒரு பய பக்தி குரியவர் தான் ஈசாக் வெய்சே ஏக் பய மன்னே வாலா புருஷ தா ஈசாக் கேட்ர ஒரு பெண்ணாக ஆண்டவர் ரெபேக்காலை கொடுத்தார் உஸ்கே யோக்ய சா ஜோ ரெபேக்கா கு பர்மிஷன் தியா ஹை அப்போ ஒரு ரெண்டு பேர் அன்பா இருந்ததனால வேற எந்த ஸ்திரியும் அவன் பார்க்கவில்லை தோனி இத்னே பிரேம் தா இசிலியே ஓ கிசி ஸ்திரீ கு பர் நஜர் நே லகாயா 20 வருஷம் பிள்ளை இல்ல 20 சால் தக் பச்சா நே தா என்ன வாத்தன் வேலை கறி கொடுத்தாலா வோ அப்னே நோக்கர் கு தியா ஹை க்யா அதுக்கு முன்னாடி சாரா என்ன பண்ணாங்க தன் வேலை கறி ஆபிரகாம் கிட்ட அவசரப்பட்டு கொடுத்துட்டாங்க பைலே ஜோ ஜோ சாராய் நே க்யா க்யா ஹை ஜல்தபாஸ் கர்க்கே அப்னே நோக்கரானே கு தியா ஹை ஆபிரகாம் ரெண்டு பேரும் கத்ர சமூகத்தில் காத்திருந்தார் தோனு பரமேஸ்வர் கி சரணோ மே பேடே தி என்ன அவசரம் படவே இல்ல கோய் ஜல்தபாஸ் நே க்யா ஹை கி கொஞ்சம் பிள்ளை இல்லனா ஆஜ் தோடி தின் கே பச்சே நே தோட போறோம் டாக்டர் கே பஜாதே அங்க டெஸ்ட் டியூப் பேபி அப்படி சொல்லி நிறைய நடக்குது இந்த கோஸ் டெஸ்ட் करने के लिए वैसे बहुत-बहुत पिंडे-पिंडे कार्य होती है आना रेबेका காத்திருந்தார் लेकिन रेबेका ने बाढ़ जो करने लगी ईसा को अवसर पड़ा रेबेका को अवसर पड़ा ईसा भी जल्दबाज ने किया है जो रेबेका भी ने की थी तो அப்படி ஒரு கர்த்தருக்குள் வாழ்ந்த குடும்பம் वैसे परमेश्वर के अंदर जीने वाले एक परिवार थे 22 वचन आसनोसिंग है 22 वचन 22 जो 25 और 22 हमें கர்ப்பத்தில் பிள்ளைகள் ஒன்றோடு ஒன்று மோதி கொண்டிருந்தன அப்பொழுது அவன் இப்படியானால் எனக்கு எப்படியோ என்று சொல்லி கர்த்தரிடத்தில் விசாரிக்கும்படி போனான் கர்த்தரிடத்தில் விசாரித்தான் ஓ ஏகோ கே பாஸ் ஜோ விசார் கர்னே கே லிய கயி தி ஓ எங்கிமே தேடி போல ஆண்டவர் சமூகத்தில் போன ஒரு ஸ்திரீ ஓ கஹா பீ நே கயி தி பரமேஸ்வர் கி சரணோ மே ஜானே வாலே என்ன பிரச்சனை வந்தாலும் கர்த்தரிடத்தில் கேட்டு பதில் வாங்குகிறவள் கிசி சமஸ்யா ரேகது பரமேஸ்வர் கி வஜாகர் ஜோ உன்கி இச்சா கு பூஜ்னே லகி இல்ல பைபிள் எல்லாமே எழுத முடியாது அப்படிதானே क्योंकि बाइबल में सब कुछ लिख नहीं सकता है अवलो और बायबक्तिया करंदर पांगर इतने भय भक्ति के साथ हुआ रहेंगे 20 வருஷம் பொறுமையோட காத்திருக்காங்க 20 சால் தக்க தீரஸ் கி சாத் பார் ஜோ நே நே லகி திருப்பி அவ என்ன செய்தா கர்த்தருக்கு தான் விசாரிக்கறவளா ஃபீ ஜாக்கி எகோ கப்ப ஜாக்கி ஜோ பூஜ்னே லகி இதுதான் குணசாலியான ஸ்திரீ இஸ்கி பார் மே கேதா ஹை கி குணவாலி ஸ்திரீ ரெண்டு வேரண்டா மேல பாப்போம் उसके दूसरे व्यक्ति को देखेंगे रूत 1 அதிகாரம் 14 வசனம் रूत पहला अध्याय 14 வசனம் அப்பொழுது அவர்கள் சத்தமிட்டு அழுதார்கள் ஒருவாள் தன் மாவை முத்தமிட்டு போனால் ரூத்தோ அவளை விடாமல் பற்றி கொண்டார் ரூத்தோ அவளை விடாமல் பற்றி கொண்டார் ரூத்து தோ உன்னை நான் छोड़ते हुए पकड़ने ले எல்லாருக்கும் தெரிஞ்ச சரித்திரம் ரூத் ரூத் के बारे में हम सब जानते हैं குடும்பமா மோவாப் தேசத்துக்கு போறாங்க பஞ்ச வந்ததனால परिवार की जरिए से जो मोआब देश में जाते हैं अकाल आने की जरिए से எல்லாவட்டி இறந்து விட்டார் கணவன நவோமி இறந்துட்டார் நவோமி अपने पति को खो गया है ரெண்டு பிள்ளைகளை இறந்துட்டார் दो दो लड़के को खो गया है ரெண்டு மருமக்கள் மார் மட்டி இருக்காங்க श्रीवा भी दो बहू बनकर रहने लगे கூப்பிட்டு சொல்ல நீ என்ன பண்ணிருக்க உங்க அம்மா கிட்ட போய் अभी उन्हें बुला कर कहता है तो अपने माया के घर पे जा ரெண்டு பேரும் அழுதார்கள் दोनों भी रोने लगी ஆனா அவ என்ன பண்ணா விட்டுட்டு போய்டா மாமா लेकिन जो बड़ी वाली ने से छोड़ के चली गई रूत तो அவளை விட்டாமல் பற்றி கொண்டாள் तब रूत ने उन्हें फिर से पकड़ने लगी அவ என்ன சொல்ல 16 வசனம் 1:16 एक 16 में पढ़ेंगे रूत அதற்கு ரூத் நான் உம்மை பின்பற்றாமல் உம்மை விட்டு திரும்பி போவதை குறித்து என்னோடு பேசவேண்டாம் நீர் போகும் இடத்திற்கு நானும் வருவேன் நீர் தங்கும் இடத்திலே நானும் தங்குவேன் உம்முடைய ஜனம் என்னுடைய ஜனம் உம்முடைய தேவன் என்னுடைய தேவன் நீர் மரணம் அடையும் இடத்தில் நானும் மரணம் அடைந்து அங்கே அடக்கம் பண்ணப்படுவேன் மரணமே அல்லாமல் வேறென்று உம்மை விட்டு என்னை பிரித்தால் கர்த்தர் அதற்கு சரியாகவும் அதற்கு அதிகமாகவும் எனக்கு செய்ய கடவர் என்றார் ஆமென் பர் நான் உமை பின்பற்றாமல் உமை விட்டு திரும்பி போவதை குறித்து என்னோட பேச வேண்டாம் மே துமே छोड़ कर जाने के बारे में उस बातों को नहीं बोलना है நீர் போகும் இடத்திற்கு நானும் வருவேன் तुम जाने वाले मार्ग में मैं भी आऊंगी நீர் தங்கும் இடத்திலே நானும் தங்குவேன் तुम जिस स्थानों में रहेंगे उस स्थानों में मैं भी रहूंगा உம்முடைய ஜனம் என்னுடைய ஜனம் तेरी प्रजा मेरी प्रजा है உம்முடைய தேவன் என்னுடைய தேவன் तुम्हारे परमेश्वर मेरे परमेश्वर है ஆண்டவரை கண்டுகொண்டார் ஓ परमेश्वर को देखने लगी உம்முடைய தேவன் தான் என்னுடைய तुम्हारा परमेश्वर मेरा है करके ना मोआबी और भयंकर
ஆராதனை நிறைஞ்ச இடம் क्योंकि மோவாபில பயங்கர மூர்த்தி பூஜை से भरे हुए थे और அங்க போகல लेकिन वहां पर नहीं गई थी அவ அத நம்பல वो उसे भरोसा नहीं की थी மாமியார் வணங்கற தேவன்தான் உண்மையான தேவன்னு கண்டு கொண்டாள் जब अपने सांस में जानने वाली परमेश्वर सच्चाई करके जानने लगी இதே ஒரு நூறு ஸ்திரீ பைபிள்ல இருந்தா और एक स्त्री बाइबल में थी யாரும் சொல்ல முடியுமா कोनी वांदु विक्रय करते बेटा वे अपने मूर्ति को ले राहेल राहेल ये नाम इवलुक्कु याकूब यारे ஒரு நல்ல ஒரு பரிசுத்தவான் யாக்கோபே கச்சி பவித்திர வெக்கிதா அவர் பத்தி சொல்லிக்க மாட்டாரா பரமேஷ்வர் அவர்மே நெய் போலாரே அவர் என்ன பண்ணா அந்த விக்கிரகத்துக்கு மேல உங்களுக்கு ஒரு உள்ளுக்குள்ள ஒரு நம்பிக்கை இதனால தான் நாம் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டிருக்கோம்னு लेकिन वो उसके मन में क्या कि मूर्ति के जरिए से मैं आशीष पाया என்ன பண்ணா தெரியாம எடுத்து சிட்டா वो अनजान से किसी को ना पता चले யாக்கோபுக்கு தெரியாது யாருக்கும் தெரியாது யாக்கோபே நெய் जानता था कोई भी नहीं जानती थी लेकिन இப்படி ஒரு நம்பிக்கை நிறைய பேருக்கு இருக்கும் ऐसे इस प्रकार की भरोसा बहुत लोग रहती है நிறைய காலையில பூனையை பார்த்தா ஐயோ ஏதோ நடக்கும் இப்படி நிறைய தப்பான எண்ணங்கள்தான் सुबह बिल्ली को देखो तारे कुछ होगा क्या ऐसे गलत विचार होती है लोग अनाड़ी உடைஞ்சிட்டா ஏதோ நடந்துரும் அப்படிம்பாங்க நிறைய இருக்கு மூட நம்பிக்கைகள் शीशे टूट जाएगा तो कई सोच रहे क्या कुछ घटना होगा क्या ऐसे बिना भरोसा के सब रहते हैं அவருடைய பிள்ளைக்கு எது நடந்தாலும் நன்மைக்காக நடக்கும் उनके बच्चों को जो कुछ होता है भला के लिए होती है என்னுடைய சாட்சி நான் சொல்றேன் मेरी गवाही को தான் ஞாபகம் வருது मेरी गवाही को मैं बताती हूं நான் வந்து இங்க இருக்க மாட்டேன் சென்னை நான் போயிட்டேன் मैं बोलने लगी मैं यहां पर नहीं रहेगी मैं चेन्नई जाती हूं फर्स्ट प्लेग படிச்சிருந்தா இரண்டாவது பே நான் ஊர்ல சென்னைல சாத்துறேன் நான் போயிரவேனா ஆனுடைய சித்தம் அங்க தான் இருக்கணும்னு मेरे बड़ी लड़की यहां पर पढ़ी थी मैं उसे छोड़कर मेरी छोटी लड़की को मैं चेन्नई में पढ़ाई करूंगी लेकिन मैं गई ना அம்மா வீட்ல இருந்தனா நான் போயிரவேனா ஆனுடைய கொஞ்ச நாள் இங்க தான் இருக்கணும் அதுக்கு அப்புறம் நான் திருப்பி திருப்பி எனக்கு எல்லா வார்த்தையும் கொடுத்தாலும் ரொம்ப கஷ்டத்துல நான் இல்ல வர மாட்டேன் நான் போயிட்டேன் परमेश्वर ने मेरे साथ दे किया तू यहां पर ही रहेंगे फिर उसके बाद तेरे बंदियों को मैं उठाऊंगा करके बोले थे लेकिन फिर भी मैं नहीं सुनी थी मैं गई थी चेन्नई में रूबी आंटा சொன்னா மைனி அப்படி மட்டும் சொல்லாதீங்க வந்துருங்க மைனி அப்படினாங்க रूबी ने मेरे पास बोले लगी ऐसे मत बोलो भाभी आप कैसे भी आइएगा जीवना पर ना वरवे மாட்டேன் அப்படின நான் போனேன் तू देखना मैं नहीं आएगी करकर मैं बोले बोल रहा हूं சென்னைல எங்க அத்தை கூட உட்கார்ந்திருந்தேன் दो महीने तक मैं रहने लगी मेरे सास ना வந்து பாத்திரம் அலக்கிட்டிருக்கும்போது அந்த சிங்க் உடைஞ்சு கால்ல விழுந்துச்சு मैं बर्तन करते समय उसकी जो नाली गिरकर मेरे पैर पे गिरा கால் அந்த எலும்பு உடைஞ்சு அவ்வளவு இரத்தம் मेरे जो पैर में वाटी टूटकर इतने खून बहने लगे हस्बैंड வந்து அப்ப வந்து திருநெல்வேலி போயிட்டாங்க मेरे पति तो पहले திருநெல்வேலி में गए थे கொழுந்து இருந்தாங்க ஓடி வந்து எல்லாம் தடச்சி கட்டி துணியை வச்சு ஹாஸ்பிடல் கொண்டு போயிட்டாங்க मेरे தேவராக तुरंत कपड़े को बांध लपेटकर मुझे जो हॉस्पिटल लेके गए था நான் வந்து அழுதே கதவ அடைச்சாண்டவரேன்னு சொல்லி அழுதேன் मैं दरवाजा बंद करता मैं बहुत रोने लगी எனக்கு வலி தாங்கவே முடியல मुझे जो दर्द सहने करती हूं ஆண்டவரே நான் என்ன தப்புனா என்ன உணர்த்துங்க ஆண்டவரே பர்மிஷன் ஜோ कुछ गलती रहे तो मुझे महसूस दिलाइए அங்க பார்த்தா அந்த எலும்பு உடைச்சிருக்குன்னு டாக்டர் சொல்லிட்டாங்க டாக்டர் ਨੇ बोला कि इनकी हड्डी टूट गया करके இன்னொரு டாக்டர் ஆபரேஷன் பண்ணனும் அப்படிங்க और एक डॉक्टर बोला कि ऑपरेशन करना है करके ராபர்ட் انا फोन பண்ணி கேட்டேன் मैं ராபர்ட் டாக்டர் के पास पूछने लगी फोन करनी வந்திரு சொல்லுமே அங்க இருக்காதா ஏ பைசா காண்டி எதுனால பண்ணுவாங்க நீ வந்திரு நான் உன் கால பாக்குறேன் அப்படி तो बोलने लगी तू यहां पर आजा मैं तेरे पैर को देखेंगे पैसे के लिए जो कुछ भी कोई भी நான் எதுக்கு சொல்றேனா ரெண்டாவது பொண்ணியோ ஆண்டவர் வந்து பாம்பே ஸ்காட்டிஷ்ல படிக்கிற மாதிரி தரிசனம் கொடுத்துட்டாரு दूसरी लड़की भी इस प्रकार की यहां पर पढ़ाई करने का परमेश्वर रखा है और मैं इनके साथ को மாட்டேன் அங்க தான் போய் சேப்பேன் நான் கொண்டுட்டு போனே அவளை लेकिन मैं बोलने लगी मैं वहां पर पढ़ाई करूंगी यहां पर नहीं करकर ஆனா ஆண்டவர் எனக்கு இந்த கால்ல விழுந்ததனால நான் அங்க இருந்து இங்க வரும்படியாக எனக்கு உதவி செய்தார் मेरे पैर में से गिरावट कारणले मैं वहां पर यहां आने लगी ஏனா எது செய்தாலும் ஒரு நன்மைக்கு அப்படி நான் அறிந்து கொண்டேன் क्योंकि जो कुछ करता है भलाई के लिए करता करके मैं जान ली थी परमेश्वर उसके जरिए से यहाँ पर मेरे बच्चों को पढ़ाई बराबर टाइम में इसे मेरे पैर में गिरा इसलिए यहाँ पर आने लगी मेरी बेटी भी यहाँ पर पढ़ी பிள்ளைக்கு வந்து அவர் என்ன சித்தம் வச்சிருக்காரோ கண்டிப்பா அது நடக்கும் क्योंकि उनके बच्चों के लिए वो जो सिद्ध रखा है वो पूरी होती है அது வந்து நமக்கு கஷ்டமா இருக்கும் ஆண்டவர் அடிச்சு கொண்டு வருவார் हमें कष्ट होती है लेकिन परमेश्वर मार कर लेकर आएंगे வாங்க அந்த ராகேல் என்ன நம்பிக்கை அந்த விக்கிரகத்துக்கு மேல நம்பிக்கை இஸ் ராகேலுக்கு क्या भरोसा है मूर्ति के ऊपर ஆனா ரூத்துக்கு
அந்த விக்கிரகத்துக்கு மேல நம்பிக்கை இல்ல लेकिन ரூத் இன்னும் மூர்த்தி கப்பர் भरोसा नहीं थी மாமியார் மூலமாக தேவனுடைய அன்பு அறிந்து கொண்டார் उनकी सासुमाकी जरिए से परमेश्वर को जानने लगी அவருடைய பிள்ளைகளுக்கு எது செய்தால் அவர் நன்மைக்காக செய்வார் उनकी बच्चों के जो कुछ परमेश्वर करता है भलाई के लिए करता है விட்டுட்டு அபி மாமியார் பின்னாடி வந்துட்டார் वैसे सब कुछ छोड़कर अपने सासुमाकी पीछे आने लगे எங்க மரணமடைங்க அங்க நானும் மரணமடைவேன் तुम जहां मरोगे वहां पर मैं भी मरूंगा அவ பார்த்தா உறுதியா இருக்கான்னு அழைத்து வந்துட்டார் से रहती है कि उन्हें गुनहा कर लेकर आई मूना अधिकारों आरा वसन पारण है तीसरा अध्याय उसमें चट्टा और जंतु देखेंगे अब कलती तो कोई तन मामी तरक कर्पित बड़ी अलाम सेना तन मामी तरक कर्पित बड़ी अलाम सेना जो अपने सास ने उनकी जो कुछ सिखाई थी वो सब कुछ करने लगी और फील पड़ी इंदर वो आज्ञा पालन करने लगी आंडर में लंबी के वेता क्योंकि वो प्रभु के ऊपर भरोसा रखने लगी मामी और इन्नस सरदार अपनी अब फील पड़ी उनकी सास ने जो कुछ बोले थे उन्हें और आइडिया कुड़का इलाज के तेरी वो अच्छे से दिखा बता लेकर नहीं अंग कोई नाइट भी पढ़ते को अभी तो वहाँ पर जो बोगस की वजह के निकल सो जा कर याना और इन्नस चलिए कलावा ना मार्टिन पूरा छोड़ दिया मैं नहीं जाऊंगी कर बोल सकेंगे बोवास संदल मुदीन दवरा और बोवास ने एक बड़े बुढ़े उम्र था यार उड़े मगन बोवास किसकी बेटा था बोवास सालमोन सालमोन वाइफ पर रागा रागा अब इन्होर मामियार यार रागा प्रूफ दिखे और एक सास कोड़े रूप के लिए रागा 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 अपने महन ना बोवास रागा की बेटी बोवास थी पर आप एवलो और मुदीन दरा और इंदर वो देखिए कितने बुढ़ों उम्र में रहेगा आना तन मामियार सुनोड़े और वार्ति की कील पड़ जाना कोई आवा उन्हें फोन आ गया अपने सासुमा की बातों को सुनकर आज्ञा पालन करके जाने लगी ना गुणस्थालियन स्त्री यही गुण वाली स्त्री करके बतला दी नारी बेर तो मामियार मरमर का रोग सांडा उन्हें देर का आज आज बहुत लोग सास बहू के बीच में झगड़ा आते ही रहती है और ता मामियार वरमर विरोधमा भी फैसला ना मैंने जिंदिर करो அமைதியா இருக்கணும் விட்டு கொடுத்துறோம் சாஸ் அப்படியே விரோத போலிகோதே நம்பர் 10 சரேனா உசி छोड़के देना நம்முடைய நற்குணம் தான் அப்பதான் அவங்களுக்கு அது தெரியும் அவர் அச்சி குண தபுனே பதா चलेगी அப்பதான் நம்ம சாட்சி வாங்க முடியும் தப கவாய் வி லே சகே தேவன் அன்ப நம்ம வெளிப்படுத்துறோம் பிரபு கி பிரேம் கி பிரகட் கரேங்க நம்ம எவ்வளவு தப்பு போனால் நம்ம தப்பு ஆண்டவர் மன்னிக்கிறார் கிட்னே गलत करेंगे तो हमारे गलतियों को परमेश्वर क्षमा करते हैं நம்ம மன்னிச்சாதான் நம்முடைய தப்பையும் ஆண்டவர் மன்னிப்பார் हम क्षमा करेंगे हमारे गलतियों को प्रभु क्षमा करते हैं अपनी बट्टे हृदयों दा हम எல்லாரும் வேணும் इस प्रकार के हृदय हमें सभी को चाहिए रूत ரொம்ப நேசிக்கிறவளா இருந்தா रूत ज्यादा से प्रेम करने वाली थी அதே மாதிரி மாமியார ரொம்ப நேசிச்சிருக்காங்க वैसे सास மாமி उन्हें प्रेम करने लगी அதனால தான் அவ தேவனை ஏற்றுக்கொண்டார் इसीलिए वो परमेश्वर को स्वीकार करने लगी ये सांडा போடுற மாமியாரா இருந்தா போன்னு பேர்ப்பா झगड़ने वाले देखो तो तू जाकर के जाए चली जाए दोनों நேசிக்கறாங்க दोनों भी प्रेम करता है ना தேவனுடைய அன்பு இருந்தது लेकिन परमेश्वर की प्रेम था वो சொன்னது கேட்டு கீழ் படிஞ்சா जो बातें बोलो तो आज्ञा पालन करने लगी இதனால தான் அவளுக்கு ஆசீர்வாதம் கிடைச்சது इसकी जरिए से उन्हें आशीष मिली है மூணாம் அதிகாரம் 11வது வசனம் ரூத் तीसरा अध्याय उसमें 11 वचन இப்போது மகனே நீ பயப்படாதே உனக்கு வேண்டியபடியெல்லாம் செய்வேன் நீ குணசாலி என்பதை என் ஜனமாகிய ஊர் எல்லாரும் அறிவார்கள் இது யார் சொல்றதா ஏ கோன் கேட்டா ஹே यार बोवास बोवास बोली का बोवास साक्षी कुड़ करा इस बोवास ने उन्हें गवाही देता है हाँ कभी इतना मामियार तो साक्षी आ रखा अभी घर पर सासुमा के पास है वो गवाही है बोवास तो जब नी गुणसाली यं बदे यं जाना मागे ऊर और ये लार वारी बार तो गुणवाली की स्त्री करकर इस बोवास ने बोलते मेरे गाँव में सभी जानते हैं ऊर लव साक्षी मांगी था उस गाँव में गवाही पाती है ये लार ब्रांड रंदे ये ट्र तोनिया के योगा बोवास कुड़ करा रहे परमेश्वर योग्य साधिता को बोवास देता है संदेह लगा यार वारा उस संतान में कौन आता है यीशु क्रिस्त वारा यीशु मसीह आते हैं पर ये बड़ो और बड़ी आशीर्वाद जो कितनी बड़ी आशीष है पैर मत्ते ओन्ना अधिकार उन पट्टी लियो पैर बंद उसके नाम मत्तियो के उस पुस्तक में भी आते हैं फिर उनके पावास सिंह का पदर नाला अधिकारों चार अध्याय 15 15 वचन हां ஆறுதல் செய்கிறவன் ஆறுதல் செய்கிறவன் உன் முதிர் வயதிலே உன்னை ஆதரிக்கிறவனுமாய் இருக்க கடவன் உன்னை சிநேகித்து ஏழு குமாரனை பார்க்கிலும் உனக்கு அருமையா இருக்கிற உன் மருமகள் அவளை பெற்றாளே என்றார் என்ன என்ன கொடுக்காங்க அவளுக்கு சாட்சி யார் சொல்லுசே கவாய் देते हैं என்ன சாட்சி கொடுக்காங்க யா கவாய் देते हैं ஆ
ஏழு குமாரரை பார்க்கிறோம் அவ்வளவு ஒரு பாருங்க உனக்கு அருமையா இருக்கிறோன் மருமகள் ஜோ சாத் புத்திர சே படுக்க தெரி அச்சு சே ரெனிவலை தெரி போவே பேர் வாங்குமா நம்ம ஐசி நாம் லேங்க கே ஏழு குமார் ஏழு பையங்கள மாதிரி உனக்கு அருமையா இருக்கிற உனக்கு ஒரு மருமகள் சாத் பேட்டே சே படுக்க தெரிலே போத் ஸ்ரேஷ்ட அச்சு சே ஏக் பேட்டி ஹா வாசல்களில் அவளுடைய செயல் வாசல்கள் அவளை புகழ கடவுள் உன்கி கிரியா கீ ஜோ உனே பிரசன்ன கியா ஹே கணவர்ட்ட இருந்து நல்ல பேர் வாங்குனா பத்தி கி பஸ் அச்சி நாம் லியா ஹே வீட்ல மாமியார்ட்ட நல்ல பேர் வாங்குனா கர்பர் சாஸ் கி பஸ் அச்சி நாம் லியா இந்த வாசல்ல இருக்கும் வெளியில இருந்து சொல்லுதாங்க ஜப் பார் இன்னவில பாட்டு கி பார் இன்னவில குமாரனை பார்க்கிற உனக்கு அருமையா இருக்கிறோம் சாத் புத்திர சி படுக்க தெரியல பொம்மலிய தேதாங்க எவ்வளவு நல்ல சாட்சி தேக்கி கிட்னி அச்சி கவாயா ஹே நம் குணசாலியான ஸ்திரீ ஏய் குணவாலி ஸ்திரீ அவ யார் கர்த்தருக்கு பயப்படுகிற ஸ்திரீ वो यगो की बाय माने वाली स्त्री थी अदुगा पुगल थी वही प्रसन्नता है எல்லா பணக்காரங்கள ட்ரெஸ் போட்டு பயங்கரமா ரிச்சா இருக்குது அது புகழ் கிடையாது वो धनवान लोग अच्छे से कपड़े पहनकर एकदम बहुत अच्छे से रहता है वो अच्छी नहीं है கர்த்தருக்கு பயப்படுகிற ஸ்திரீ தான் புகழப்படும் यगो की बाय माने वाली स्त्री है प्रसन्नता होती है அதுதான் உன்னதமான தேவனுடைய ஆசீர்வாதம் वही परप्रधान के परमेश्वर की आशीष है उसको பார்க்க உயர்ந்தது वो मोतियों से भी बढ़कर रहता है அதுக்குள்ள பாப்போம் லூகா तीसरा देखेंगे हम लोग नाम अधिकारा आरा वस पहला अध्याय छठा वचन अगर गए இருவரும் கர்த்தரிட்ட சகல கற்பனைகளின் படியையும் நியமங்களின் படியையும் குற்றமற்றவர்களாய் நடந்து தேவனுக்கு முன்பாக நீதி உள்ளவர்களாய் இருந்தார்கள் யார் அவங்க கோர்தாவேல் எலிசபெத் எலிசபெத் அவர்கள் இருவரும் கர்த்தரிட்ட சகல கற்பனைகளின் படியையும் நியமங்களின் படியையும் குற்றமற்றவர்களாய் நடந்து வே தோன பரமேஸ்வர் கி சாமனே धार्मिक और प्रभु के सारे आज्ञाओं की विधियों की और निर्दोष चलने वाले थे देवन कुंभक नीति உள்ளவர்களாய் இருந்தார் परमेश्वर के सम्मुख निर्दोष रहने लगे எப்படிப்பட்ட வயதானவர்கள் ரெண்டு कितने बूढ़े उम्र माता वेदक இருவரும் அந்த அடுத்த வசனத்துக்கு எலிசபெத் மலடியா இருந்தபடியால் அவர்களுக்கு பிள்ளை இல்லாத இருந்தது இருவரும் வயது சென்றவர்களாயும் இருந்தார்கள் जो எலிசபெத் की बांझी थे वे बूढ़े उम्र में भी तो पर मैं जो बूढ़े उम्र में भी எலிசபெத் थी हां पर के ரெண்டு பேரும் அவ்ளோ வயது சென்றவர்கள் ஆனா எப்படி இருக்கங்களா கர்த்தருக்கு முன்பாக நீதி உள்ளவர்களா இருக்காங்க जो परमेश्वर समूह में वो धार्मिक रहते रहे வலது புறம் இடது புறம் அவங்க சாயல தெய்னே பயனே நெய் மூடா ஹே சகல கற்பனையின் படியும் நியமங்களின் படியும் குற்றமற்றவர்களாய் நடந்தார் सारे विधियों के अनुसार सारे आज्ञाओं के अनुसार वे निर्दोष थे वेद वचन सत्य है या पर परमेश्वर के वचन सत्य है कोई अल ये झूठे नहीं है कोई आ எழுத முடியாது ये झूठे से नहीं लिख सकता है पवित्र आज्ञाओं எழுதப்பட்டது पवित्र आत्मा के जरिए से लिखा गया है और परिशुद्धமாய் குற்றமற்றவர்களாய் இருந்தார் वे कितने निर्दोष थे कितने जो बिना दोषी थे पर ये 1 அதிகாரம் पहला अध्याय 60 वचन வாசிங்க 60 वचन को पढ़ेंगे அப்பொழுது அதி தாய் அப்படி இல்ல அதற்கு யோவான் என்று பேர் लेकिन वो भरोसा नहीं किया है और भरोसा नहीं किया इसलिए वो बातें नहीं कर पाए वाय பேச முடியல அதனால என்ன ஐட்டு அவருக்கு வந்து அந்த நடக்கும்போது தான் வாய் திறக்கணும்னு சொல்லிட்டு பேய்ட்டாரு जो इस बात तब होएगी तभी तेरे मुंह खुल जाएगी करकर वैसे स्वर्गदूत बोल के चले गए அதே மாதிரி எலிசபெத் கர்ப்பம் தரிக்காங்க பிள்ளை பிறந்து वैसे எலிசபெத் ने गर्भवती हुई थी उनके लिए बच्चा होता है யோவான் ட பேரிடுன்னு சொல்றாங்க யோவான் करके उसे नाम रखो तोங்கள வேற பேர் சொல்றாங்க பாரு இல்ல யோவான் ட பேரிடணும் दूसरे कोई भी बोलता है कि नाम को नहीं யோவான் करके देना है क्वेश्चन का आंसर சொல்லுங்களா யா வந்து எலிசபெத் சொன்னாங்க அப்படி क्यों எலிசபெத் ने ऐसे बोला आंसर याद சொல்றாங்க பாப்போம் लेकिन दोनों भी ऐसे बातें बोला नहीं वाय नाला जो अच्छी बातें बोलने वाला भी बेबी पति के अंदर कुछ कोई पत्नी ने बहुत कार्य को अपने पति के ऊपर छुपा देते हैं चलो छोलू आ गए वो ने वगैरह मां सोलो मटांग
लाइटा சுட்டு போய்டுவாங்க कुछ बातें बोलते हैं उसे अच्छे से नहीं बोलते ऐसे ऊपर से नीति से बोल के चले जाते हैं जगरिया என்ன சொல்லிரலாம் இந்த जगरिया क्या बोल रहेंगे ஆண்டவருக்கு தரிசனம்னா நமக்கு ஒரு பிள்ளை பிறக்கும் கூட அவர் சைகையில சொல்லிட்டு விட்டுறலாம் वो अपने जो क्रिया में से बोल रहे हैं परमेश्वर अपने लिए एक बच्चा देंगे उसके नाम ऐसे बोल रहा है विवरमा யோவான் னு பேரணும் கரெக்ட்டா சொல்லிரறாரு लेकिन யோவான் ना करके नाम देना करके बोला रहेंगे இதால்தான் திரும்ப அந்த தகப்பன்வங்க கேட்டாங்க என்ன பேரணும் அப்படி उनके पिता के पास जाके पूछते कि इसकी बच्चे को क्या नाम देना है और अपने पलक ये वांगी என்ன பண்ணார் யோவான் அப்படி சொல்லி எழுதினார் वो अपने एक तस्वीर लेके उसमें लिखे देता है कि யோவானா करता है हालेलुया हालेलुया ஒரே மனோ ரெண்டு பேருக்கும் என்னது ஷேர் பண்றாங்க ஆண்டவர் சொல்றது ரெண்டு பேரும் ஷேர் பண்ணிக்கிட்டாங்க परमेश्वर बातें करते समय उसे दोनों भी आपस में बातें करके दोनों भी एक ही बन रहा है कार्यமா இருக்கலாம் வெளியில வியாபாரமா இருக்கலாம் வெளியில உள்ள காரிய எது இருந்தாலும் உண்மையாவே நம்ம ஆண்டவருக்கு பயந்தோனா ஷேர் பண்ண ஒருத்தருக்கு कुछ भी व्यापार हो सकता है घर की बात हो सकता है बाहर की कार्य हो सकता है सभी में दोनों में भी आपस में किसी बातें छुपाए नहीं एक मन के साथ रहना है इतना गुणशाली यही गुण वाली स्त्री है அந்த ஹஸ்பண்ட் சொல்றார் अनेक பெண்கள் உண்டு அவங்கள பார்க்கும் நீ மேற்பட்டவள் என்று புகழுதான் इसीलिए उनकी पति मतलब बहुत महिला है लेकिन उससे भी तू प्रशन श्रेष्ठ है करके बोलते हैं इतना गुणशाली यही गुण वाली स्त्री के बारे में कहता है நான் எழுதி வச்சிருக்கேன் டைம் இருந்தா சொல்லணும் சரி நாலாவது ஒரு ஸ்திரியை பாப்போம் एक स्त्री को देखेंगे मत्तयु 15வது அதிகாரம் 22வது வசனம் மத்தேயு 15வது அதிகாரம் 22வது வசனம் அப்பொழுது அந்த ஸ்திரீகளில் குடியிருக்கிற கானானிய ஸ்திரீ ஒருத்தி அவரிடத்தில் வந்து ஆண்டவரே தாவீதின் குமாரனே எனக்கு இரங்கும் என் மகள் பிசாசினால் கொடிய வேதனைப்படுகிறாள் என்று சொல்லி கூப்பிட்டார் போதும் இந்த சம்பவம் எல்லாருக்கும் தெரியும் இந்த காரியம் நாம் सब जानते हैं और கானானிய ஸ்திரீ एक கானானிய ஸ்திரீ थी ஆனா ஆண்டவர் பத்தி கேள்விப்பட்டு அவர் பின்னாடி வந்தார் लेकिन यीशु के बारे में जानकर वे सुनकर आती है எதற்காக யா மகள் என்ன பண்ணுதா ரொம்ப கஷ்டப்படுதா और शैतान की दुष्ट आत्मा से मेरी बेटी बहुत सताई जाती है பிசாசின் கொடிய பிசாசினால் கொடிய வேதனைப்படுறா என்று சொல்லி கூப்பிட்டார் दुष्ट आत्मा की जरिए से बहुत सताई जाती है परमेश्वर कुछ भी उसे उत्तर नहीं दिया है यीशु ने कुछ उत्तर नहीं दिया वैसे चल के जा रहे थे पर्दी मुरन कूपड़ पुरन कूपड़ मोद वडने निन्नारंड वेदम पर्दी में उस अंधे ने पुकारते समय परमेश्वर ने रुक कर उन्हें पूछने लगे क्या चाहिए पर मैं नरे वे वडने आंडर अद्भुत सेवा कई बार परमेश्वर तुरंत अद्भुत काम करते हैं எதற்காக ஆண்டவர் பாருங்க இரண்டாவது அவ கூப்பிடுதா दूसरे वो बुलाती है 15வது அதிகாரம் 25ல 15வது அதிகாரம் 25 में ஆண்டவரே எனக்கு உதவி செய்யும்படி அவரை பணிந்து கொண்டார் பிரபு மேரே சாய்தா கரகர்க்கே ஜுகுகர் मांगने लगी 23ல சீஷர்கள் சொல்றாங்க ஆண்டவரே ஏதாவது உங்களுக்கு செய்யுமே அப்படினு 23வது அதிகாரம் में செயலே கேட்டா है परमेश्वर उनके लिए कुछ करो அவர் என்ன சொல்றார் காணாம போன ஆடுகளாக இஸ்ரவேல் வீட்டாருக்கு அனுப்பப்பட்டேன் என்று மற்றபடி அல்ல என்றார் उन्होंने कहता है खोए हुए भेड़ और इज़राइल की जो जरिए से मैं भेजा गया और किसी के लिए नहीं திருபாவச் சொல்லும்போது சொல்றார் பிள்ளைகளின் அப்பத்தை எடுத்து நாய்க்குட்டிகளுக்கு போடுறது நல்லதல்ல என்றார் ஜோஸ்னே कहा लड़के की रोटी को और कुत्ते को जो डालना उसके लिए अच्छी नहीं है तो और बात என்ன சொல்றார் तब उन्हें देखकर क्या कहता है प्रभु नाय्குட்டி நாய்ங்கறாரு और ना जो कुत्ते की बच्चे करके बोलते हैं डाटा उड़ो मच्छा पॉन्ड पेरवा हम सुनेंगे तो छोड़ेंगे कि जाने दे हां एवलो अलगा சொல்றார் लेकिन वो कितनी धीरज के साथ बोलती है मैदान ஆண்டவரே सच परमेश्वर இன்னும் நாய் குட்டிகள் தங்கள் எஜமானின் மேஜல் விழும் துணிக்கைகளை தின்னுமே என்றார் तब उन्होंने बोलने लगे कुत्ते तो वहां अपने चोंच से खाते हुए उस भोजन को तो गिरते हुए खाते हैं ना पावते उत्तकुंद्र स्त्री पापियों को मारने वाले एक स्त्री थी उन्होंने और छोड़ा आमा आंद्रे ना नाय कुट्टी दा हां वो बोली ना हां तुरंत परमेश्वर मैं तो एक कुत्ते हूं आना मेजल विलुं तुनिकेगले तिन्नुमे आंडवरे लेकिन उसकी लेकिन उसने मेज से गिरने वाले उसे खाते हैं ना करके वो तुरंत जो झुकने लगी यीशु அவளுக்கு प्रीतमा है यीशु ने उन्हें उत्तर दिया स्त्री और विश्वास तेरी है स्त्री तेरी विश्वास बड़ी है ये
எப்படி உனக்காக கடவது என்றார். जैसे तू चाहती है वैसे तेरे लिए हो जाए. அந்த நேரமே அவள் மகள் ஆரோக்கியமானாள். उसी घड़ी में उसकी बेटी ने चंगी हो गई. பாருங்க என்ன கற்றுக்கொண்டோம். इसमें से हम क्या सीख लेते हैं? நிறைய வசனத்தை நாம கேட்டு आज बहुत ऐसे वचनों को हम सुनते हैं. தப்பு வந்தா நம்ம தப்பு பண்ணிருக்கும்போது ஆண்டவர் நம்மோட பேசும்போது உடனே நம்ம சரி ஆண்டவரே ஒத்துக்கொள்ள வேண்டும். हम गलती करते समय तुरंत हां परमेश्वर करके मार कर हम लेना है. நிறைய பேர் ஒத்துக்கொள்றதே இல்ல. आज बहुत लोग इस प्रकार नहीं करते हैं. ப்ரே பண்ணிட்டே இருப்பாங்க அடுத்துங்களே. दूसरे को कभी हार बोल के रहते हैं. அதனாலதான் இஸ்கி ஜெரிய உஸ்கி ஜெரிய கர்கர் ஆதாம் ஏவாள் ரெண்டு பேரும் தப்பு செஞ்சாங்க. ஆதாம் ஹவா ने दोनों भी गलती किया है. ஏவாள் யார ப்ளேம் பண்ணாங்க? जो है ஆதாம் சாரி யார சர்ப ने வந்துது. जो स्त्री ने बोले लगी ஏவாள் ने बोले लगी सर्प ने मुझे धोखा दिया. आदम ने क्या बोलते हैं? नीर तंद स्त्री नाला था. तुम देने वाला स्त्री के जरिए से हालेलुया हालेलुया. पर இன்னைக்கு நாம அப்படிதான் ப்ளேம் பண்ணிட்டே இருக்கோம். आज हम इस प्रकार काम करते रहते हैं. எப்படி இருக்கோம்? कैसे रहते हैं? ஒரு தப்பு பண்ணா कुछ गलती करेंगे तो தப்புமே பண்ணட்டாலும் ஒண்ணு அமைதியா போயிரணும். इस गलती ने करेंगे तो भी हम चुप से जाना है. என்ன செய்யணும்? ஒத்துக்கொள்ள வேண்டும். उसे मान लेना है. ஆமா என்னுடைய தப்புதான். हां मेरी गलती है. இந்த மனுஷ ஹஸ்பண்ட் வைஃப்க்குள்ள பிரச்சனைகள் இதனால தான் வந்துட்டே இருக்கு. और पति पत्नी के बीच में इस प्रकार झगड़ा आती है. இதனால தான் வாக்குவாதங்கள் வரும். इसलिए वाद विवाद होती है. அது அப்படியே பயங்கர சண்டைல वैसे बहुत बड़े झगड़े में जाके इधर अरे अड़ते व्यवहार तो पार करो. डाइवोर्स डाइवोर्स सिंगल पताल डाइवोर्स कई जगह पे तलाक के बारे में देखते हैं. बहुत तलाक तलाक ना ओरतर कोरतर इन्हें जो विट्टी कुड़करवे इल्ले एक दूसरे को छोड़ कर नहीं देता है. और तप्पर रुसना ना मन्नी करो. कुछ गलती रहे तो हम क्षमा करना है. ना नम्मट तप्पर ना हम ओत्तु करना. ना दा संजेद तप्पु हमारे अंदर गलतियां रहे तो मान लेना है कि मैं करने वाला कार्य गलत है. और एवलो பொறுமையாக பின்னாடியே வர ஆண்டவர் பின்னாடி ஓ कितने धीरे इसकी साथ परमेश्वर के पीछे आती है. அந்த நாய் குட்டி நோனே ஒத்து கொண்டா பாருங்க அது எவ்வளவு பெருசு. उस कुत्ते के बच्चे बोलते ही वो अपने मान ली थी. लेकिन हमला पता आवा मौसमानवा आज अबे देखो वो बुरी व्यक्ति है. हमें छोड़ना मैं उड़ू अम्मा ऐसे बोले तब छोड़ेंगे क्या? एपड़ी चलोन साडा पड़ो कैसे बोला करके झगड़ा करेंगे? आज कंडे वाइफ है तिट्टला असिनेमा पति ने पत्नी को चिल्ला सकते हैं. वाइफ हस्बैंड तिट्टला पत्नी ने पति को भी चिल्ला सकते हैं. आना अपड़ी बात எங்க போறோம் வியாபாரத்துல போய் முடிஞ்சிரும். ஓ कहां जाती है वो तलाक में जगह रुक जाती है. ஒருத்தர் को அன்னைக்கு ஆதாம் என்ன செஞ்சிருக்கனோ उस दिन आदम ने क्या किया है? ना செஞ்சது தப்பு ஆண்டவரே ஒத்துக்கொண்டு மே கியாவ காரிய கலதே करके मानना है. ஏவாளோ அதே மாதிரி செஞ்சிருக்கணும். ஹவா भी वैसे करना है. ரெண்டு பேரும் மத்தவங்களே ப்ளேம் பண்ணிட்டாங்க. दोनों भी एक दूसरे को ஆண்டவர் அந்த இடத்தை விட்டு அவங்க துரத்திட்டார். परमेश्वर जगह से उन्हें बाहर निकाल देंगे. गुणशालीयान स्त्री என்றார். एक गुणवान स्त्री बनी ना तो कर्तर को பயப்புற ஸ்திரியா இருக்கும். वो परमेश्वर की बहमाने वाली स्त्री होना है. पुरुषन को कर्तर कुल दो कील पड़ी. उनके पति के अंदर मसीह के अंदर वो आज्ञा पालन करना है. वासल में लो सेंगल वंदु पुगनो. उनकी फाटक में उनकी क्रिया ने प्रसन्नता करेगी. लास्ट होने पात्रो और लास्ट देखेंगे. एक्स अपोस्तलर अपेरदूत की पुस्तक 9वां अधिकार 9वां अध्याय 36 யோபா பட்டணத்தில் கிரேக்கு பாசையிலே தொற்கால் என்று அர்த்தப்படும் தபித்தால் என்னும் பெயருடைய ஒரு சிசி இருந்தால் அவள் நற்கிரியைகளையும் தருமங்களையும் மிகுதியாய் செய்து கொண்டு வந்தாள். ஆமென். தொற்கால் என்று அர்த்தங்களும் தபித்தால் என்னும் பெயரிலும் சிசி இருந்தாள். தொற்கால் நான் கேது செயலேதி அவள் நற்கிரியைகளையும் தருமங்களையும் மிகுதியாய் செய்து கொண்டு வளே காமக்கு புஜாதச கர்ணலேதி அவ ஒரு சிசி அதை செயலேதி. சிஷனா என்ன? चेला बोले तो क्या है? यार शिष्यना कौन चेला है? ஆண்டவரை பின்பற்றுகிறவர்கள் परमेश्वर के पीछे हो ले தன்னைத்தான் வெறுத்து अपने आप खोकर தன் சிலுவை எடுத்துக்கொண்டு अपने क्रूस उठाकर அவரை பின்பற்றுகிறதுதான் शिष्य. उन्हें पीछे हो लेना वही चेला होती है. बाइबल சும்மா ஒருத்தருக்கு பேர் எழுதப்படாது. பைபிள் में ऐसे अलग रीति से किसी का नाम नहीं लिखा है. என்ன போட்டிருக்கு? அவள் ஒரு शिष्य. वो एक चेली थी. அவ தேவனை பின்பற்றுகிறவள். वो परमेश्वर के पीछे हो ले वाली தன்னைத்தான் வெறுத்து ஆண்டவரை பின்பற்றுகிற ஒரு स्त्री अपने आप को नफरत कर कर परमेश्वर के पीछे होने वाली थी. सामने व्यर्थता का इकरदा मतलब हम कोड़ कर अपने आप को जो नफरत करेंगे तभी वो दूसरे को दे सकते हैं. पर मैं अवर क्रीगल நிறைய பண்ணிருக்கா தர்மங்கள் மிகுதியாய் சாதாரணதல மிகுதியாய் செய்து கொண்டு வந்து बहुत बड़े दान धर्म किया है कि बहुत ज्यादा से किया है. ஒருநாள் அவ இறந்துட்டா एक बार वो मरने
अंगी वस्त्र जो कुछ कार्य परमेश्वर मेरे अंदर क्या
क्या बात करता है वो सोचना है पर अंग तुर्काल एंड स्त्री वो तुर्काल नाम की स्त्री थी और लॉर्ड और पिन बटन और स्त्री वे परमेश्वर को पीछे करने वाली स्त्री थी और शिष्य वा एक चेले थी तन्ने विरुद्ध अर्थोंगल का वांदा अपने आप को नफरत करके दूसरे के लिए जीने लगी विधवा लड़कल्ला मुदवी से दो स्त्री सारे विधवाओं को मदद करने वाला स्त्री थी पर अंग वो साग मुद अपने में सुन दे निंदार कर वे वो मरते से वे उनके और चारों ओर अवली का आलिदार में उनके लिए रोने लगे सभी लोग इधर वास्तव में नम अंदर सेगल पुगलो नो इसी ने बाहर के द्वार के निकट सब लोग प्रसन्नता करना है अद अलग भी उसकी सुंदरता वृद्धि अलग अलग कवला पड़ा दिंगे सुंदरता लेकर के चिंता मत सौंदर्य वंजने उल्ले और सुंदरता श्रेष्ठता वो सब नम्बर आंडर पात आंडर को मुड़ने माला हार आप परमेश्वर की सब में सुंदर रहना है कत्तर को मुंबा का नम उत्तमना उत्तमिया परमेश्वर की सब खराई की व्यक्ति की सब रहना है आब्रहम कुछ तड़मार मोद आंडर चुनार बनी है ना कुंडबा का नरंद कोण उत्तमना ही रहे आब्रहम कुछ कार्य में डगमगाते समय परमेश्वर ने बोला कि तू मेरे सब ढर कर आओ उत्तम खराई से आवर को मुंबा है ना मकुट मट्टर लाग रखना उनकी सब में अपने दोष में कर रहे हैं आदि ना अलग वही सच्चा से एक सुंदरता आदि ना सौंदर्य वही अच्छे से सुंदरता है आवर को भयपड़ भय इरेतर उनके अंदर होने लो भय हमारे मन के अंदर होना है आधा वन यान बुलंद त्वाई तरह इसीलिए अपने मुंह खोलता है कि ज्ञान की बताने नम्म नम्म निदानित नम्र सोधित पापों अपने आप को जल चाचेंगे नम्म वाई तरह को मोदे अविश्वास मन वार्ते गल हमारे मुंह खोलते से मैं अविश्वास की बातें कट्टा वार्ते गल गंदे बातें वे वेद में कट्टा वार्ते उन्होंने अरवर पान वार्ते मट्टल है जो गंदे बात बोलते गिना गिनता बात ही नहीं एबेस ले रखे अविश्वास मन वार्ते गल जो एबेस में लिखा है कि जो अविश्वास की बातें है अर्थों को पैसा मोद रोम्ब डिस्क्रेज पनी अपना मतों को सोर पड़ता वार्ते गल दूसरे को निराश करने वाला शब्द अपने मुंह से निकलती है नाम पैसा मो वार्ते मतों को आर्दर पड़ता है हमारे मुंह से बोलने वाली बात दूसरे को तसली देना और तिरुप उल्ल प्रचने को लाका पड़ा दे तो फिर से उसके अंदर समस्या के अंदर उसे नहीं डुबाना आयो भी आई टा अभी चुना तिरुप आऊंगा आधे मरी उल्ल वलंदर वाला हाय ऐसे हुआ क्या बोले तो वह भी ऐसे गिर जाएंगे देव उनका वार्ते रंदु का बाल आदि आर्दरान वार्ते परमेश्वर की वचन है इसे तसली की जो वचन है आदि सत्य उन्हें वार्ते उस सत्य से भरा हुआ वचन है पावते उनर्तो पाप को महसूस दिलाएंगे खंडित उनर्तो उसे ताड़ना देकर उसे जिलाती है आर्दर पड़तो तसली देगी அப்படிப்பட்ட தேவனுடைய வார்த்தை நம்ம சொல்ல வாய் திறந்து பேச வேண்டும் இஸ் பிரகார் கி பரமேஸ்வரி கே வசன் கோ அப்னே மூ கோல் கர் போல்னா ஹை அதுதான் குணசாலியான ஸ்திரீ போய் குண வாலி கி ஸ்திரீ ஹே நீங்க ஒப்ப கொடுப்போமா ஆண்டவர் அப்னே ஆப் ஹம் சோபेंगे अभी ஜோ மனோ ஹம் பிரார்த்தனா கரेंगे स्तोत्र ஆண்டவரே மே துதி குறையா பரமேஸ்வர் அப்கு धन्यवाद करते हैं அப்பா நீ பேசனதற்காக நன்றி அப்பா அப்பா தேக்கி ஐஸ்லி धन्यवाद करती हूं குணசாலி ஸ்திரீ கண்டுபிடிப்பவன் யார் குண வாலி कौन देखेंगे और मिले मुक्तिकरे पार्क मुयर्द दे उनके जो उनके कीमत और मोती से भी बढ़कर रहता है पांडर को भय पर स्त्री ना अद विलेर पत्र मुक्तिकरे पार्क अद विलेर पत्र दिन भेज देते हैं परमेश्वर को भय मान्य स्त्री वो मोती से भी बहुत बहुमूल्य जो कार्य करके बताती है अपनी पत्र गुण आदि से ले ओवर वर को तारुण बढ़िया ना इस प्रकार की गुण हमारे हर एक लोगों को अंदर हम दीजिए हम कभी घर से लेने वाले हैं बच्चे भी देखे बोलना है ये वाक्य व्यक्ति तुम धन्य व्यक्ति है गाना बनना मैं बात सोलो पति हमें देखे कहना है ये लार को मेरे पट्टा बल तो सभी से बढ़कर रहने वाले हैं बेल लोगों को सोलो बाकी लोग कहना है हमें बात तो पुगलो हमें देखे प्रसन्नता करना है ना कत्तर को भाई पड़ गए यही परमेश्वर की भय माने वाली अलग एल्ला भी ने सारे उनके शोभा ना कत्तर को भाई पड़ स्त्री ना पुगलो लेकिन परमेश्वर की भय माने वाली स्त्री प्रसन्नता पाए अदला भय पुगलचियान वाले वही श्रेष्ठ की जिंदगी है लेकिन हम वो नम குறை உள்ளவர்கள் தான் आज हम कभी हारती है ऐसा பாருங்க ஞானம் விளங்க வாய் தரக்கங்கள் உதவி செய்ய மாட்டே இயேசு பிதா ஞான से बोलिते हमारे मुख खोल दीजिए மத்தவங்க ஆர்தலாக இருக்கணும் ஆண்டவரே दूसरे के तसल्ली बनकर रहना है உங்களோட வார்த்தை ஆண்டவரே நாங்க மத்தவங்க ஆர்தலாக நாங்க சொல்ல வேண்டும் आज जो आपकी मशीन को तसल्ली के जरिए से दूसरे को बोलना है எங்க தப்பை நாங்க ஒத்துக்கொள்ள வேண்டும் हमारे गलतियों को मान लेना है மத்தவங்க குற்றப்படுத்தாத படிக்கு दूसरे को दोषी ना लगाते हुए தன்னுடைய தப்பை உணர்ந்து अपने आप गलती को महसूस करकर मन திரும்பி நாங்கள் குணப்பட நாங்கள் ஜெபிக்கிறோம் मन फिराकर हम चंगे होने के लिए मैं अनुग्रह की குடும்பத்துக்குள்ளே நாங்கள் தேவ சமாதானம் உள்ளவர்களாய் ஒவ்வொருவரையும் மாற்றோம் परिवार के अंदर
कर परमेश्वर की शांति से हर एक लोगों में भर दीजिए दूसरे के लिए जीने वाले जिंदगी हमें दीजिए आपके प्रेम को प्रकट करना है अपनी बटे कृपे इस प्रकार के अनुग्रह हमें हर एक लोगों को दीजिए रबेका ला पोल अंदर नल्ला और अलगान और कुडुंबमा ये कुडुंबते मार्चो रबेका के समान अच्छी परिवार के समान हमारे परिवार को बनावन बने भी अफ्लो और अंडरस्टैंडिंग आ रहा है या अनुभव निरंतर उंगला रहना पति पत्नी के अंदर बहुत प्रेम से थे एक मन से रहने लगे देव के समूह कातिर दर परमेश्वर चरणों में बाढ़ जो रहने लगे देव के समूह विश्वास परमेश्वर समूह में पोस्तास करने लगे अपनी बटे कृपे तरबड़िया इस प्रकार के अनुग्रह में देने के लिए प्रार्थना करते हैं हमारे संग बातें के इसलिए धन्यवाद आशीर्वदिक्कबडि जेबिक्किरोम हर एक बच्चों को आशीष करने के लिए मांगते हैं अप्पा इन नोकत्तोड वंदांगलो किस जरूरत के साथ आए रहे हैं तृप्ति आपकी नडत्तुगिरदे आप तृप्ति करके भेजने वाले हैं अपड़ी पोगादबडि ऐसे ही ना जाते हुए पर वार्तन निरंबी इरुक्के कृपे आपके वचनों से बंद रहने के अनुग्रह कीजिए अपने बटे कृपे ओवरवरुक्कु तरबडि नांगल जेबिक्किरोम इस प्रकार के अनुग्रह हर एक लोगों को देने के लिए प्रार्थना करते हैं मुडी पर निलेत्तिरुक्के एंगलुक्कु बलन अमंतक इस तरह बने रहने के लिए बने एप्पोळुम संदिक्क नांगल आयत्तमा इरुक्क कृपे तारुम हर पल आपको जन्म तैयार के साथ रहने के लिए आवि आत्मा शरीर परिशुद्धमा हमारे प्राण हमारे शरीर हमारे आत्मा हर पल पवित्रता से रहने के लिए आपके हाथों में उमको भय भयत्रण इरयते निरप्पी कोलाले आपको भय मने ले भय हमारे हृदय को भर दीजिए अपनी बटे कृपया निरप्पुंबडी जेबिक्किरोम इस प्रकार के अनुग्रह से मैं भरने के लिए प्रार्थना करती हूं हमारे எல்லாம் ने करतल अर्पण सब कुछ आपके हाथों में देती हूं हमारे नगर वाते इपड़ी नाटकेंगल को देवी हम वचन की जरिए चलने के लिए अनुग्रह कीजिए எல்லாம் ने करतल ओप्पुकोल सब कुछ आपके हाथों में देती हूं वीर पर यीशु ने जब गल पिता चुराने वाले यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता आमेन गीत गाते समय दान लिया जाएंगे पाद पड़ी के पड़े का